नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो तुम्हाला सर्वांचं पुन्हा स्वागत करतो आपल्या यूट्यूब चॅनलवर तर आज आजपासून आपण सुरू करणार आहोत प्रिव्हियस इयर्सचे प्रश्नांची सिरीज तर आपण एकेकाने प्रश्न बघूया तुम्ही उत्तर देत चला मित्रांनो आपण रोज तीस प्रश्न बघणार आहोत एक्झाममध्ये कसे येणार आहेत प्रिव्हिअस इयरच्या आधारे आपल्याला समजणार आहेत की कसे कन्सेप्च्युअल प्रश्न विचारू शकतात कसे आपल्याला माहिती मिळू शकते हे सगळं या व्हिडिओमध्ये आपण सांगणार आहोत मित्रांनो म्हणून प्रत्येक प्रश्नाचं उत्तर देखील देत चला आणि नवीन असाल तर सबस्क्राईब करा चॅनलला व्हिडिओला लाईक करा मित्रांनो प्रश्न क्रमांक एक बघूया प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए मित्रांनो सी डी तीस प्रश्न बघणार होता आपण पहिले सी डी पी बघत होता आपण ऑप्शन ए धैर्य और दृढता ऑप्शन बी शिक्षण पद्धतियों हो और विषयों हो के ज्ञान में दक्षता ऑप्शन सी अति मानक भाषा में पढाने में दक्षता ऑप्शन डी पढाने की उत्सुकता मित्रांनो या प्रश्नाचं काय योग्य उत्तर राहणार आहे आपल्याला मध्ये सांगायचं आहे जेणेकरून आम्हाला प्रेरणा मिळेल आणि तुमची पण एक चांगली प्रॅक्टिस होईल मित्रांनो पेपरमध्ये तुम्हाला कठीण जाणार नाही आणि एक्झॅक्ट प्रश्न आपण घेत असल्यामुळे तुम्हाला तिथे हँडल करायला पण सोपे जाईल मित्रांनो म्हणून प्रत्येक प्रश्नाचं उत्तर देतला तुमच्यासाठीच चांगलं राहील मित्रांनो या प्रश्नाचं उत्तर द्यायचं आहे सीडी बी वरील प्रश्न चालू आहेत मित्रांनो या प्रश्नाचं योग्य उत्तर राहणार आहे ऑप्शन क्रमांक ए धैर्यावर दृढता प्रश्न क्रमांक दोन बघूया प्रश्न मोठा आहे मित्रांनो व्यवस्थित वाचा एक शिक्षक अपने लोकतांत्रिक स्वभाव के कारण विद्यार्थियों को पूरी कक्षा में कहीं भी बैठने की अनुमति देता है कुछ शिक्षार्थी एक साथ बैठते हैं और चर्चा करते हैं या सामूहिक पठन करते हैं कुछ चुपचाप बैठकर अपने आप पढ़ते हैं एक अभिभावक को यह पसंद नहीं आता इस स्थिति से निपटने का निम्न में से कौन सा तरीका सबसे बेहतर हो सकता है अपने ऑप्शन मित्रों ऑप्शन ए अभिभाव को को प्रधानाचार्य से अनुरोध करना चाहिए कि वे उनके बच्चे का अनुभाग बदल दें ऑप्शन बी अभिभावकों को शिक्षक पर विश्वास व्यक्त करना चाहिए और शिक्षक के साथ समस्या पर चर्चा करनी चाहिए ऑप्शन सी अभिभावकों को उस विद्यालय से अपने बच्चे को निकाल लेना चाहिए ऑप्शन डी अभिभावकों को, -को प्रधानाचार्य से शिक्षक की शिकायत करनी चाहिए मित्रांो हे अपने ऑप्शन दिलेले है दिले हाँ प्रश्न है मित्रानों वीडियो पॉज करू सकता तुम्हें व्यवस्थित तुम्हें विचार करू या प्रश्न उत्तर दे तर आपल्यासाठी चांगलं राहील मित्रांनो जेणेकरून आपले, आपले चुक उत्तर चुकणार नाही आणि एवढे मोठे मोठे प्रश्न हँडल है करण्याची पण ट्रिक आपल्याला समजेल मित्रांनो आरामानक उत्तर द्या मित्रांनो पोच प्रश्न क्रमांक तीन व अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप वस्तू हो व घटनाओ विषय में चिंतन प्रारंभ करता है हे ऑप्शन ए औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ऑप्शन बी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था ऑप्शन सी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था ऑप्शन डी संवेदी प्रेरक अवस्था मित्रांनो प्रश्न क्रमांक तीनच उत्तर आपल्याला द्यायचं आहे ए बी सी पैकी काय राहणार आहे ते मित्रों योग्य उत्तर है ऑप्शन क्रमांक सी मुहूर्त संक्रियात्मक अवस्था प्रश्न क्रमांक चार बगू मन का मानचित्रण संबंधित है ऑप्शन ए साहसिक कार्यों की क्रिया योजना से ऑप्शन बी मन का चित्र बनाने से ऑप्शन सी मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से ऑप्शन डी बोध मजे समझ बढ़ाने की तकनीक से मित्रों प्रश्न क्रमांक चार मन का मानचित्रण संबंधित किस ऑप्शन से है वो बताना है अपने को आपलं योग्य उत्तर आपल्याला कमेंटमध्ये टाईप करायचं आहे मित्रांनो चॅनलला सबस्क्राईब करायचा आहे व्हिडिओला लाईक करायचा आहे ही सिरीज तुम्हाला आवडत असेल तर नक्की कमेंटमध्ये येस टाईप करा मित्रांनो आणि ही कंटिन्यू जर चालू ठेवायची असेल तर कंटिन्यू म्हणून कमेंटमध्ये सांगा मित्रांनो आम्हाला आपलं उत्तर आहे प्रश्न क्रमांक असी ऑप्शन क्रमांक सी मन की क्रियाशीलता पर से प्रश्न क्रमांक पाच बघूया विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका है ऑप्शन ए महंगी और चमकदार सहायक सामग्री का प्रयोग करना ऑप्शन बी सरल और रोचक पाठ्यपुस्तकों को प्रयोग करना ऑप्शन सी कहानी कथन पद्धती का प्रयोग करना ऑप्शन डी क्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना मित्रों प्रश्न क्रमांक पाचचा उत्तर काय राहणार आहे आपल्याला कमेंटमध्ये नक्की सांगायचं आहे योग्य उत्तर राहणार आहे मित्रांनो ऑप्शन क्रमांक डी क्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का, का प्रयोग करना प्रश्न क्रमांक 6 कडे जाऊया निम्न में से कौन सा शिक्षार्थियों में सृजनात्मकता का प्रोत्साहन करता है ऑप्शन ए प्रत्येक शिक्षार्थी की अंतर्जात अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करने के अवसर उपलब्ध कराना ऑप्शन बी विद्यालयी जीवन के प्रारंभ से उपलब्धि के लक्ष्यों पर बल देना ऑप्शन सी परीक्षा में अच्छे अंकों के लिए विद्यार्थियों की कोचिंग करना ऑप्शन डी अच्छा शिक्षा के व्यवहारिक मूल्यों के लिए विद्यार्थियों का शिक्षण प्रश्न क्रमांक सात ऑप्शन उत्तर दया था मित्रों कमेंट मध्य एबीसीडी पैकी क्या रहना रहे थे मित्रों आप योग्य उत्तर रहना रहा है ऑप्शन ए प्रत्येक शिक्षार्थी की अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करके करने के अवसर उपलब्ध कराना प्रश्न क्रमांक सात कड़े था मित्रांनो सिरीज आवडत असेल तर कृपया करून कमेंटमध्ये ई एस टाइप करा आणि व्हिडिओला लाईक करा चॅनलला सबस्क्राईब करा प्रश्न क्रमांक सात पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ करता है ऑप्शन ए औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ऑप्शन हजार वर्ष एवं ऊपर ऑप्शन डी संवेदी प्रेरक अवस्था ऑप्शन सी संक्रियात्मक अवस्था ऑप्शन डी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था मित्रांनो प्रश्न क्रमांक सातचं सा उत्तर पण आपल्याला योग्य उत्तर कमेंटमध्ये टाईप करायचं आहे चुकलं असेल तरी चालेल मित्रांनो तुम्हाला योग्य उत्तर काही सेकंदामध्ये माहीतच होणार आहे म्हणून घाबरण्याची गरज नाही प्रत्येक प्रश्नाचं उत्तर देताना जेणेकरून तुम्हाला वाटेल प्रॅक्टिस होत आहे आणि योग्य प्रश्न उत्तर काय असणार आहे तुम्हाला एक्झाममध्ये क्लिक पण होऊ शकते यह प्रश्न का तो उत्तर है ऑप्शन क्रमांक ए औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बारह वर्ष एवं ऊपर प्रश्न क्रमांक आठ बो प्रश्न क्रमांक आठ सीखना समृद्ध हो सकता है यदि ऑप्शन ए कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सामग्री का प्रयोग किया जाए ऑप्शन बी शिक्षक विभिन्न प्रकार के व्याख्यान और स्पष्टीकरण का प्रयोग करें ऑप्शन सी कक्षा में आवधिक परीक्षाओं पर अपेक्षित ध्यान दिया जाए ऑप्शन डी वास्तविक दुनिया से उदाहरणों को कक्षा में लाया जाए जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतक्रिया करे और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाए

विद्यार्थी के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और श्रव्य सी डी के माध्यम से सहायता उपलब्ध कराई जानी चाहिए ऑप्शन सी विद्यार्थी के साथ कक्षा में विशेष व्यवहार किया जाना चाहिए ऑप्शन डी विद्यार्थी को निचले स्तर के कार्य करने की छूट मिलनी चाहिए मित्रांनो प्रश्न क्रमांक दहाचं उत्तर काय राहणार आहे सांगायचं आहे प्रश्न क्रमांक दहा ऑप्शन आपल्या समोर आहेत ए बी सी डी त्याचं काय उत्तर राहणारे द्यायचं आहे जे के उत्तर रहा, विद्यार्थी के साथ निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबंध नहीं है ऑप्शन ए संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता ऑप्शन बी शरीर में अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना ऑप्शन सी सानिध्य संगीत की आवश्यकता ऑप्शन डी सामाजिक अनुमोदन अथवा सराहना की आवश्यकता प्रश्न क्रमांक अखरा ऑप्शन ए बी सी डी पैकी का उत्तर है मित्रों क्रमांक बी शरीर में अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना प्रश्न क्रमांक बारह बह कौन सा स्थान है जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है ऑप्शन ए विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण ऑप्शन बी सभागार ऑप्शन सी घर ऑप्शन डी खेल का मैदान उत्तर द्यायचा प्रश्न क्रमांक बारा ऑप्शन ए आपला उत्तर राहणार आहे विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण प्रश्न क्रमांक तेरा बघूया रिकामी रिकामी जागा को एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेत माना जाता है ऑप्शन ए शिक्षक द्वारा दिया गया उपचारात्मक कार्य ऑप्शन बी विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना ऑप्शन सी कक्षा में एकदम खामोशी ऑप्शन डी कक्षा में अधिकतम उपस्थिति रिकागे ऑप्शन ए बी सी डी पैकी रिका जागे जागे कोयू शकते मित्रों संगा है ऑप्शन क्रमांक बी विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना प्रश्न क्रमांक चौदह बगू निम्न में से कौन सा बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है ऑप्शन ए वह जो प्रवाह पूर्ण एवं उचित तरीके से संप्रेषण करने की क्षमता रखता है ऑप्शन बी वह जो अमूर्त रूप से सोचता है ऑप्शन सी वह जो नए परिवेश में स्वयं को समायोजित कर सकता है ऑप्शन डी वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखता है प्रश्न क्रमांक चौदह कहा लक्ष्य कौन ती थे मित्रों योग्य योग्य उत्तर आना ऑप्शन क्रमांक डी वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखना है रखता है प्रश्न क्रमांक पंद्रह बोया प्रश्न क्रमांक पंद्रह बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ को सृजन करते हैं इसका श्रेय किसको जाता है ऑप्शन ए पेवलाओ ऑप्शन बी कोलबर्ग ऑप्शन सी स्किनर ऑप्शन डी पियाजे ऑप्शन ए बी सी डी पैकी का अपने कमेंट मे संगा मित्रों मित्रनो पंद्रह प्रश्न वह आलो तो अपन अर्धा आलो आ लाइक केसेल तो लाइक करा चैनल सब्सक्राइब करा मित्रों वीडियो मटत है तुम्हारे खूब महत्वपूर्ण रहना है मनु लाइक करा मित्रों प्रश्न क्रमांक ऑप्शन क्रमांक डी या उत्तर रहना है पियाजे प्रश्न क्रमांक सो बगू कृतिका कृतिका अक्सर घर में ज़्यादा बात नहीं करती लेकिन विद्यालय में वह काफ़ी बात करती है यह दर्शाता है कि शिक्षकों की मांग होती है कि बच्चे विद्यालय में खूब बात ही करें ऑप्शन बी कृतिका को अपना घर बिल्कुल पसंद नहीं ऑप्शन सी उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है ऑप्शन डी विद्यालय हर समय बच्चों को खूब बात करने का अवसर देता है ऑप्शन ए बी सी डी पैकी क्या उत्तर रहना है मित्रानों कृतिका संबंधा मे संगाए जाए कृतिका नाव जी एक विद्यार्थिनी है ही समस्या है और उपाय को ऑप्शन बराबर है तो संगा जाए अपने योग्य उत्तर है ऑप्शन क्रमांक सी उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है प्रश्न क्रमांक सत्रह बगू एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य के साथ संबंध है ऑप्शन ए सामाजिक दर्शन ऑप्शन बी मीडिया मनोविज्ञान ऑप्शन सी शिक्षा मनोविज्ञान ऑप्शन डी शिक्षा समाजशास्त्र प्रश्न क्रमांक सत्रह ऑप्शन ए बी सी पैकी का उत्तर रहना है प्रश्न व्यवस्थित वाचा है तन विचार करू अपना उत्तर दिया जाए मित्रों जे कि आप उत्तर रहना है ऑप्शन क्रमांक सी शिक्षा मनोविज्ञान प्रश्न क्रमांक अठार बोया प्रश्न क्रमांक अठारह सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा ऑप्शन ए पिछले सीखे हुए को नए अधिगम में गम से अलग करती है ऑप्शन बी शिक्षार्थियों को एक दिशा में सोचने के योग्य बनाती है ऑप्शन सी शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है ऑप्शन डी शिक्षार्थियों की स्मरण शक्ति को पैना बनाती है मित्रानों संगा है कि सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा का क्या काम रहना है क्या योगदान करू सकते आप उत्तर ऑप्शन क्रमांक सी शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है प्रश्न क्रमांक क्रमांको प्रश्न क्रमांक एक शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्य चर्चा शब्दावली रिका जगह की ओर संकेत करती है ऑप्शन ए विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव करते प्राप्त करते हैं ऑप्शन बी मूल्यांकन प्रक्रिया ऑप्शन सी कक्षा में प्रयुक्त की जाने वाली पाठ्य सामग्री ऑप्शन डी शिक्षण पद्धति एवं पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु

शिक्षण के सिद्धांतो पर ऑप्शन बी विकास एवं वृद्धि के मनोविज्ञान वैज्ञानिक सिद्धांतो पर ऑप्शन सी शिक्षक के सामाज शास्त्रीय सिद्धांतो पर ऑप्शन डी शारीरिक शिक्षा कार्यक्रम के सिद्धांत पर प्रश्न क्रमांक वीस उत्तर द्यायचं आहे मित्रांनो मध्ये जर काही कमी जास्त होत असेल तर माफ करा मला मी यावर खूप यावर काम करेल आणि चांगला चांगला व्हिडिओ बनवण्याचा प्रयत्न करेल ऑप्शन क्रमांक बी आपलं उत्तर राहणार आहे विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतो पर प्रश्न क्रमांक एकवीस बघूया एक बच्चा अतीत की समान परिस्थिति में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है यह किससे संबंधित है ऑप्शन ए सीखने का प्रभाव नियम ऑप्शन बी सीखने की प्रक्रिया का अभिवृत्ति नियम ऑप्शन सी सीखने का तत्परता नियम ऑप्शन डी सीखने का सादृश्यता नियम प्रश्न क्रमांक कर एक, से उत्तर दिया मित्रानों अपने योग्य उत्तर रहना मित्रानों सीखने का सादृश्यता नियम ऑप्शन क्रमांक कर डी प्रश्न क्रमांक कर बास ब रिक्त स्थान प्रतिभाशाली का संकेत नाही आहे ऑप्शन ए दूसरों के साथ झगड़ना ऑप्शन बी में नवीनता ऑप्शन सी जिज्ञासा ऑप्शन डी सृजनात्मक विचार ऑप्शन ए बी सी डी प्रश्न क्रमांक बावीस कमेंट सेक्शन ओपन उत्तर द्यायचं मित्रांनो व्हिडिओ आवडत असेल तर लाईक करा चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि ही सीरीज कंटिन्यू ठेवायची असेल तर मित्रांनो कंटिन्यू म्हणून टाईप करा आणि सिरीज आवडत असेल तर कृपया करून यस टाइप करा मित्रांनो आणि मला मोटिवेट करत राहा योग्य उत्तर ऑप्शन ए दूसरों के साथ झगड़ना प्रश्न क्रमांक तेवीस बगया विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराई जानी चाहिए ऑप्शन ए विशेष विद्यालयों में विशेष बच्चों के लिए विकसित पद्धतियों द्वारा ऑप्शन बी विशेष विद्यालयों में ऑप्शन सी विशेष विद्यालयों में शिक्षकों द्वारा ऑप्शन डी अन्य सामान्य बच्चों के साथ उत्तर दया जाए मित्रों प्रश्न क्रमांक तेवीस ऑप्शन ए बी सी डी पैके अपना उत्तर आना डी अन्य सामान्य बच्चों के साथ प्रश्न क्रमांक चौबीस बगू आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए रिक्त स्थान के प्रति सचेत होना चाहिए ऑप्शन ए विद्यार्थियों को बुद्धिमान या औसत शिक्षार्थी की उपाधि देना ऑप्शन बी शैक्षिक और सहशैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थी के सीखने के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विविध तरीकों को प्रयोग करना ऑप्शन सी प्रतिपुष्टि पुष्टि मुझे फीडबैक देने के लिए तकनीकी भाषा का उप्रयोग करना ऑप्शन डी अलग अलग विद्यार्थियों में तुलना करना प्रश्न क्रमांक चौबीस एबीसी की का उत्तर है अन्य मित्रों जेवढे उत्तर आपण देत चालेल मित्रांनो तेवढी आपली प्रॅक्टिस होणार आहे आणि आपल्याला पेपर सोडवल्यासारखा अनुभव येणार आहे आपण अजून चांगले व्हिडिओ बनवण्याचा प्रयत्न करणार आहोत मित्रांनो आजच्या व्हिडिओमध्ये जर काही कमी जास्त असेल तर माफ करावे ऑप्शन बी आपलं उत्तर राहणार आहे प्रश्न क्रमांक पंचवीस बघूया प्रश्न क्रमांक पंचवीस डिस्लेक्सिया किस्से संबंधित आहे ऑप्शन दिलेले आहेत ए गणितीय विकास ऑप्शन बी पठन विकार ऑप्शन सी व्यवहार संबंधी विकास ऑप्शन डी मानसिक विकास ऑप्शन ए बी सी डी पैकी तुम्हाला माहिती आहे मित्रांनो डिस्लेक्सिया कशाशी संबंधित राहणार आहे तर ते आहे मित्रांनो ऑप्शन बी पठन विकार प्रश्न क्रमांक सव्वीस बघूया प्रश्न क्रमांक सव्वीस बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता पिता को रिक्त स्थान भूमिका निभानी चाहिए ऑप्शन ए अग्रोन्मुखी ऑप्शन बी सहानुभूतीपूर्ण ऑप्शन सी तटस्थ ऑप्शन डी नकारात्मक मित्रांनो प्रश्न क्रमांक सव्वीस रिकामी जागेच्या जा ठिकाणी काय येणार आहे सांगायचं आहे ऑप्शन ए अग्रोन्मुखी आपलं उत्तर राहणार आहे मित्रांनो व्हिडिओला लाईक करायचं आहे आपल्याला प्रत्येक प्रश्नाचं देखील उत्तर देत चालायचं आहे प्रश्न क्रमांक सत्तावीस विकास कभी न समाप्त वाली प्रक्रिया आहे विचार किससे संबंधित आहे ऑप्शन ए निरंतरता का सिद्धांत ऑप्शन बी एकीकरण का सिद्धांत ऑप्शन सी अंतक्रिया ऑप्शन डी अंतसंबंध का सिद्धांत ऑप्शन ए बी सी डी पैकी उत्तर राहणार आहे मित्रांनो ते सांगायचं आपल्याला ऑप्शन ए निरंतरता का सिद्धांत प्रश्न क्रमांक अठ्ठावीस बघूया प्रश्न क्रमांक अठ्ठावीस सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को किसने बढ़ावा दिया ऑप्शन ए पैवलाव ऑप्शन बी जीन ऑप्शन सी वाइकोस की ऑप्शन डी गेस्टॉल्ट सिद्धांतवादी प्रश्न क्रमांक कर अट्ठावी से उत्तर दिया मित्रों का रहना है डी पैकी योग्य उत्तर रहना है अपना ऑप्शन डी गेस्टॉल्ट सिद्धांतवादी प्रश्न क्रमांक क्रमांकोतीस निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह से सक्रिय सदस्य हो जाते हैं ऑप्शन ए प्रौढ़वस्था ऑप्शन बी पूर्व बाल्यावस्था ऑप्शन सी बाल्यावस्था ऑप्शन डी किशोरावस्था प्रश्न क्रमांक क्रमांकोतीस उत्तर दयाच है चैनल सब्सक्राइब कराएडलाइक कराए मित्रो योग्य उत्तर आप लोग प्रश्न क्रमांक तीस शेवट का बगू है बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई ऑप्शन ए एरिक्सन द्वारा ऑप्शन बी स्किनर द्वारा ऑप्शन सी पियाजे द्वारा ऑप्शन डी कोलबर्ग द्वारा मित्रांनो शेवटचा प्रश्न आहे प्रश्न क्रमांक तीस शेवटपर्यंत येण्यासाठी तुमच्या सर्वांचे खूप खूप धन्यवाद मानतो आभार मानतो मित्रांनो व्हिडिओला लाईक करायचा आहे चॅनला सबस्क्राईब करायचा आहे आणि या प्रश्नाचं उत्तर द्यायचं आहे तीस आणि कि तीसपैकी किती गुण आपल्याला येणार आहे ते पण आपल्याला सांगायचं आहे मित्रांनो योग्य उत्तर आहे मित्रांनो ऑप्शन सी जीन प्याजी तर मित्रांनो आपल्या सर्वांचे खूप खूप धन्यवाद थँक्यू सो मच व्हिडिओला लाईक करा चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि सोबत जोडून राहा धन्यवाद मित्रांनो